तो दोस्तों आज ठंड बहुत ज़्यादा थी, इसलिए सबसे पहले हमने हमारे मुर्गे को बाहर छोड़ दिया तो धूप सेकने के लिए। बाद में हमने हमारे नए लव बर्ड्स पर ध्यान दिया तो वो काफ़ी एक्टिव थे और जो पुराने वाले थे वो भी एक्टिव थे। इनका दाना खत्म हो गया था। ये हमारे इधर एक ब्रीडिंग पेयर है, इनका सबका दाना और पानी खत्म होता है। सबसे पहले हमने इनको दाना दिया। दाने में हमने मिक्स सीड का दाना ही दिया था। मिक्स सीड में इस बार हमने सनफ्लावर की सीड्स ऐड किए, जिससे कि बर्ड्स की हेल्थ भी अच्छी रहती है और ब्रीडिंग सीजन में बर्ड्स अच्छी ब्रीड भी करते हैं। देख सकते हैं बर्ड्स को दाना पानी रख के। इस बार हमने कैल्शियम ब्लॉक एक्स्ट्रा ऐड किए थे, जिससे कि बर्ड्स हेल्दी रहे और वो बर्ड्स को कैल्शियम भी मिलता रहे। सो दोस्तों, आपको वीडियो पसंद हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब